अरे ये क्या? ये देखो बच्चों, ये तो बिट्टू सिट्टू है और ये तो बिट्टू की मम्मा है। अरे बिट्टू के पापा कहाँ गए? बिट्टू सिट्टू के पापा कहाँ हैं? चलो चलो देखते हैं बिट्टू सिट्टू के पापा। देखते हैं डॉगी, क्या तुम्हें पता है बिट्टू सिट्टू के पापा कहाँ हैं? इसको भी नहीं पता। ओ नो, ये क्या हो गया बच्चों? ये तो बिट्टू के पापा है, ये तो बिट्टू सिट्टू के पापा है। इनको तो डायनासोर और जानवरों ने घेर लिया है। ओ नो, इन पर तो अटैक हो चुका है। इन पर तो लॉयन और डायनासोर ने अटैक कर दिया है। यहाँ तो बहुत बड़े बड़े और खतरनाक जानवर आ चुके हैं। ये देखो बड़ा बड़ा डायनासोर है, ये तो फल लेके आ रहे थे। ओ बिट्टू, चलो चलो बिट्टू जल्दी से फ़ोन लगाओ। फ़ोन लगाकर हेल्प के लिए किसी को बताओ। तुम्हारे पापा तो फंस चुके हैं जानवरों के बीच में। चलो चलो फ़ोन लगा दिया गया है। अब देखते हैं बचाने कौन आएगा। लगता है बचाने स्पाइडरमैन आने वाला है, क्योंकि वही बचा पाएगा। उसके पास तो बहुत बढ़िया गन है। ये देखो बच्चों, स्पाइडरमैन आ चुका है। अब ये सबको फिनिश करेगा। वाह स्पाइडरमैन, तुम तो बहुत ही बढ़िया हो, तुम तो बहुत शानदार हो। तुमने तो सबको फिनिश कर दिया। तुम्हारा गन तो बहुत ही बढ़िया है स्पाइडरमैन, बहुत ही बढ़िया है। वेरी गुड स्पाइडरमैन, वेरी गुड। वाह थैंक यू स्पाइडरमैन, थैंक यू। तुम्हारा बहुत बहुत थैंक यू। तुमने तो बहुत अच्छा काम किया है, बिट्टू सिट्टू को पापा को बचा लिया है। वाह वेरी गुड, तुम्हारा बहुत बहुत थैंक यू। चलो चलो बच्चों, अब गंदे गंदे एनिमल्स को ट्रॉली में रख देते हैं, ताकि ये जंगल में चले जाएंगे और फिर से हमारे बेबी पापा पर फिर अटैक नहीं करेंगे। हमारे बिट्टू सिट्टू के पापा मम्मी पर अटैक नहीं करेंगे। ये तो बहुत खतरनाक डायनासोर और जानवर लग रहे हैं। चलो चलो बच्चों, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो चलो बच्चों जल्दी करो। ये तो बेबी डायनासोर है, इसको भी ट्रॉली में रख देते हैं और ये भी जंगल में चला जाएगा। वाह बहुत बढ़िया बच्चों, तुम तो बहुत समझदार हो। चलो चलो जल्दी करो, इन सभी डायनासोर के बच्चों को ट्रॉली में रख देते हैं, ताकि ये जंगल में चले जाएंगे। जाओ जाओ ट्रैक्टर, इनको जल्दी से लेकर चले जाओ। बहुत बढ़िया ट्रैक्टर, वेरी गुड। वाह अभी तो ये डायनासोर बाकी है, अभी तो बड़े बड़े डायनासोर बाकी है। इनको तो डंपर ट्रक में रखना होगा। चलो चलो डंपर ट्रक को लाते हैं। चलो चलो बच्चों जल्दी करो। वाह बहुत बढ़िया है, ये रहा डंपर ट्रक आ चुका है। अब इसको डंपर ट्रक में रख देते हैं, ताकि ये भी जंगल में चले जाएंगे। ये तो बहुत बड़े बड़े और खतरनाक डायनासोर है। वाह वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड। वाह जाओ जाओ डंपर ट्रक, इनको लेकर चले जाओ। वाह चलो चलो, अब बिट्टू सिट्टू के पापा को उठाते हैं, इनकी हेल्प करते हैं। चलो चलो आ जाओ बिट्टू सिट्टू के पापा, तुम तो यहाँ पर बैठ जाओ। वाह बहुत बढ़िया है, यहाँ पर आराम से बैठो। ये बैठो, अपना तो टोपी लगा लो। वाह कितना बढ़िया है। और इनकी फल कहाँ है? चलो चलो वो फल भी लाते हैं जो बिट्टू सिट्टू के पापा लाए थे। ये तो मिल्क है, चलो चलो मिल्क पी लो। तुम तो मिल्क पियो, बढ़िया आराम से मिल्क पियो और यहाँ बैठो। और देखो ये क्या है? ये तो कैमल है, ये तो चारा खा रहा है और गैया भी चारा खा रही है। वाह और क्या है? या तो फल है। चलो चलो ये फल बिट्टू सिट्टू के पास में रख देते हैं। ये लो, तुम्हारे पापा तुम्हारे लिए ये फल लाए थे और तुम इनको आराम से खाना, तुम इनको खाना। वाह कितना बढ़िया है। ये तो बारबी डॉल है। बारबी डॉल क्या कर रही है? ये तो अपने बच्चों के लिए खाना बना रही है। वाह इसमें तो खाना पक रहा है बच्चों। वाह ये तो खाना बन रहा है। ये तो बेबी डॉल है, लगता है इन्हें बहुत भूख लगी है। ये देखो पार्ले जी, चलो चलो बिस्किट को उनको पार्ले जी बिस्किट देते हैं। ये लो तुम लोग पार्ले जी बिस्किट खाओ। वाह क्या है? और एक और टैक्सी, इसके ऊपर भी पार्ले जी बिस्कुट है। वाह चलो चलो ये वाला बिस्किट तो बिट्टू सिट्टू को दे देते हैं। ये लो बिट्टू सिट्टू, तुम दोनों ये वाला बिस्किट खाना। वाह कितना बढ़िया है। और क्या क्या है बच्चों? तुम दोनों ये वाला बिस्किट खाना। आओ ये तो हल्क है बच्चों। ओ ये तो ट्रेन पर बैठा है बिल्ली मौसी। यहाँ तो बहुत सारे टॉयज हैं। बिल्ली मौसी, थानोस, आ जाओ बिल्ली मौसी, तुम तो भाग जाओ यहाँ से, हमें ट्रेन को चलाना है। चलो चलो थानोस, तुम भी चले जाओ यहाँ से। वाह तुम्हारा स्कूटर तो बहुत ही शानदार है। हेलीकॉप्टर, वाह हेलीकॉप्टर तो बहुत ही शानदार है। चलो चलो इसे यहाँ पर रख देते हैं। वाह कितना बढ़िया है। और क्या है? एलिफेंट, वाह तुम तो बहुत शानदार चलते हो। क्या हुआ? लगता है तुम थके थके लग रहे हो, तुमको खाना नहीं मिला है क्या? और क्या है? एरोप्लेन, वाह बेबी कार, कितना बढ़िया है। ये तो रोबोट वाला एरोप्लेन है। ये देखो बच्चों रोबोट वाला। और ये तो गोल गोल भी घूमता है। ये देखो ये तो गोल गोल घूम रहा है बच्चों, गोल गोल घूम रहा है। वाह कितना बढ़िया। वाह ये तो बहुत शानदार चलता है। ये देखो ट्रेन चालू हो गया है और ट्रेन पर तो हल्क बैठा था, जो कि गिर चुका है। हल्क तुम यहाँ पर आराम से बैठ जाओ।
वाह कितना बढ़िया है। ट्रेन तो बहुत तेज में चल रहा है। वाह ट्रेन तो बार बार रुक रहा है। लगता है इसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है, इसे यहीं पर रोक देते हैं। और हमारी रोबोट कार, कितना बढ़िया रोबोट कार है, ये तो बहुत तेजी में भाग जाती है। एक और रोबोट कार यहाँ पर तो शानदार शानदार रोबोट कार है बच्चों। ये देखो येलो कलर का रोबोट है इसके अंदर, तो वाह कितना बढ़िया है। ये कार तो बहुत ही शानदार है बच्चों। वाह चलो चलो बच्चों, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब करो। एलिफेंट, डोरेमोन, तुम दोनों तो बहुत बढ़िया ड्रम बजाते हो। तुम्हारा ड्रम सुनकर तो बच्चे खुश हो जाते हैं। वाह तुम्हारा ड्रम तो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद है। झूला, बच्चों को तो झूले भी बहुत पसंद होते हैं। ये तो ऑरेंज कलर का झूला है, ये तो बहुत बढ़िया बढ़िया झूलता है। वाह कितना बढ़िया है, इस पर तो बच्चे खुश हो जाते हैं। पिजन, लगता है पिजन भी बहुत खुश है इनका ड्रम सुनकर। एलिफेंट और डोरेमोन का ड्रम सुनकर पिजन भी खुश हो चुका है। वाह कितना बढ़िया है। वाह पिजन तुम तो बहुत बढ़िया हो, इनका ड्रम सुनकर बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। वाह।